किधर? ये मैं लेटा हूँ देखो। किधर लेटो? लेट जा भाई। वो लेवल लेट गए ये बेटा में। मारो मत भाई कल को कोई। अरे भाई लेटो यार। और सद्दाम पीछे देख चलो लो भाई। बोल रहे हो। मार दे भाई ना। निकालनी पड़ेगी रुक जा। नहीं नहीं फाइट गन कर भाई देगा। मार। मैं तो लेटूंगा भाई। लेट जाओ यार भाई प्लीज। मजा आएगी यार। आप बनाओ ना। मार दिया नेट नेट से मार। भाई। ये मार रहा है भाई। तेरा बंदा अरे मार भाई रहा है। मारो नहीं यार भाई। मारो ए नहीं भाई देखो। मारो मत टीम अप। चलो ये एक नंबर रहने दे। Killing spree for the blue team! अरे यार ये मार रहा है। ये बम कौन से करी है? कोई सुन नहीं रहा है भाई मेरा मूड खराब हो रहा Target down! है। तूने देखा ये साला एक नंबर। एक नंबर है एक नंबर। ये बंदा फेंक रहा है भाई। भाई रहने दो यार रहने दो। चलो भाई दो ये कौन मारा? ये एक नंबर बंदा तो कौन है? इसकी माँ था। एक नंबर। भाई एक नंबर के ऊपर बम फेंक दे। एक नंबर के ऊपर बम फेंक दे। हट जाओ अब एक तो तब हटो तो एक नंबर की धज्जियां उड़ेगी। Half कौन of the मारा? match is over, and the blue team is in the lead. हटो हटो हटो। सबको पता है। ये पेन फाइट। यानी तवा Cover me! नवा नवा नहीं है। किसी के पास है तवा? भाई तवा ले दो यार। गुरोजा गुरोजा गुरोजा। रोजा मेरी खत्म हो खत्म हो। The blue team is in the lead. आई सब नहीं मर रही हो। वो एक नंबर का आठ का बम्बू चल रहा है। किसने निकाला? तब वहाँ से अभी बचा। ये एक नंबर अपना मारूंगा भाई कसम से बता ये मरेगा। पेन फाइट। हाँ हो गया। पेन फाइट चालू है अभी। पेन फाइट हो रहा है। पेन फाइट है क्या भाई सबके पास? है नहीं। अरे भाई बहुत जबरा डैमेज आया। ऐसा नहीं होता भाई। पेन फाइट करेंगे भाई। तुम्हारे बंदे मार रहे हैं भाई। हवा नहीं है क्या किसी के पास? ये बम लेके आ। भागो। कौन गया? दो बंदे के किसी की आवाज नहीं आ रही।
पेन चला रहा है, पेन चला रहा है, पेन चला रहा पेन चलाओ बन Great. They're about to win. The Mole red team किसने doesn't शुरू have करा? a lot of time left. अरे यार इतना अच्छा मैच चल रहा था, मैं कसम से क्या मैच कर दिया। फायरिंग चालू हो गई भाई, ये मजा आ गया। तुम्हें बोले Clear! ये भी बहुत हमारे पास कर रहे हो, बस 25,000 होता तुम्हारा। No mercy! पहले वाली गेम Spree थोड़ा for स्टार्ट the red team! बच्चा आया बेटा, आया बेटा। वो साला घेर लिया मेरे को। Blue team victory. पता ये तो भाग लेते हैं। ये कुत्ते वाली ये ना बस नेट मार मार के बहुत अच्छी लगता है। मैं तो टाल के रखा